नए साल के मौके पर सोशल मीडिया बॉलीवुड सेलेब फैंस को शुभकामनाएं दे रहे हैं। इसी के साथ अपने जश्न की भी एक झलक साझा कर रहे हैं। वरुण धवन से लेकर करीना कपूर खान समेत इंडस्ट्री के तमाम स्टार्स ने अपने फैंस को नए साल की बधाई दी है। नए साल यानी 2024 का आगाज हो चुका है। दुनिया भर में देर रात तक न्यू ईयर का जश्न मनाया गया। आम इंसान से लेकर फिल्म सितारों ने इस दिन को अपने चाहने वालों के साथ सेलिब्रेट किया। सोशल मीडिया पर फैंस भी जमकर अपने स्टार्स को शुभकामनाएं दे रहे हैं। अमिताभ बच्चन से लेकर अनिल कपूर, अजय देवगन, वरुण धवन समेत इंडस्ट्री के तमाम स्टार्स ने अपने फैंस को नए साल की बधाई दी है। आइए डालते हैं इन सितारों के विश पर एक नज़र और इनके ब्यूटीफुल पिक्चर्स की विषय जो उन्होंने अपने फैंस के साथ शेयर की है। बॉलीवुड एक्टर वरुण धवन नए साल का जश्न मनाने पत्नी नताशा के साथ दुबई पहुंचे हैं। देर रात तक इस कपल ने दुबई में शानदार तरीके से नए साल का जश्न मनाया। एक्टर ने सोशल मीडिया पर सेलिब्रेशन का वीडियो साझा किया है और कैप्शन में लिखा है, अलविदा मत कहो, नमस्ते कहो 2024। वहीं एक्ट्रेस करीना कपूर खान ने साल 2023 को अलविदा कहते हुए और न्यू ईयर का वेलकम करते हुए अपने इंस्टाग्राम पर फैमिली फोटो शेयर की है। इस दौरान एक्ट्रेस ने देसी अंदाज में नजर आ रही हैं। करीना कपूर ने वेलवेट शरारा सूट पहना हुआ है और बालों में रेड रोज लगाया हुआ है। वहीं एक्टर सैफ अली खान वाइट शर्ट और माना टाई के साथ सूट बूट में काफी हैंडसम लग रहे हैं। ये कपल इन दिनों स्विट्जरलैंड में है। और अगर बड़ी बहन करिश्मा कपूर की बात की जाए तो करिश्मा कपूर इन दोनों बहन करीना के साथ स्विट्जरलैंड में नहीं है। करिश्मा भारत में ही अपना नया साल मना रही हैं। अभिनेत्री ने इन दिनों अपने दोनों बच्चों के साथ केरल में है और वहीं पर अपना नया साल का जश्न मनाया है। और अगर न्यूली वेड परिणीति चोपड़ा की बात की जाए तो परिणीति चोपड़ा ने शादी के बाद पहली बार पति राघव के साथ अपना नया साल सेलिब्रेट किया है, जिसकी फोटोज एक्ट्रेस ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की हैं। कैप्शन में परी लिखती है, अपने प्रियजनों के साथ चुपचाप क्रिसमस और न्यू ईयर बिताया, उन्हें कसकर गले लगाया और बिस्तर पर चॉकलेट खाई। या काफी कंफर्टेबल, गर्म और फजी से भरा हुआ था। तो आपको भी न्यू ईयर की बेस्ट विशेस और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहिए बॉलीवुड देसी।